बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट्स, आप सब कैसे हैं? स्टूडेंट्स, आप अपनी उर्दू की वर्कबुक निकालिए। सफ़ा नंबर 49 खोलिए। आइए पहले दुआ पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। आज हम पढ़ेंगे दी गई तस्वीर की शुरू की आवाज़ लिखें। दी गई तस्वीर की शुरू की आवाज़, कौन सी आवाज़? शुरू की आवाज़ लिखें। ठीक है, अब देखें कौन सी तस्वीर बनी हुई है। मछली, मछली। अब मछली में हम पहले शुरू की आवाज़ देखेंगे किसकी आ रही है। मछली। तो सबसे पहले कौन सी आवाज़ आ रही है शुरू में? मछली। तो म की आ रही है ना। ये देखें, ये लिखा हुआ है मछली। इसमें शुरू में क्या बना हुआ है? मीम। तो हम क्या लिखेंगे? मछली मीम लिखेंगे हम। ठीक है, मीम मछली। अब ये कौन सी तस्वीर है? गेंद, गेंद। गेंद में शुरू की आवाज़ कौन सी है? गेंद। ग की आवाज़ आ रही है ना। ये देखें, ये लिखा हुआ गेंद, और गेंद में शुरू में क्या लिखा हुआ है? ग गेंद। तो हम गाफ लिखेंगे। गेंद। ओके बेटा, ये कौन सी तस्वीर है? यक्का, यक्का। यक्का में शुरू की आवाज़ छोटी ए की आती है। अभी आपने छोटी ए लिखना नहीं सीखा, इसलिए आप यहाँ कुछ नहीं लिखेंगे। ठीक है, अब कौन सी तस्वीर है? कलम, कलम। कलम में किसकी आवाज़ आ रही है? क कलम। तो ये देखें, ये कलम लिखा हुआ है, और इसमें शुरू में क्या लिखा हुआ है? कॉफ, कॉफ का कलम। तो हम यहाँ लिखेंगे कॉफ, दो नुक्ते, कॉफ का कलम। ठीक है, अब ये कौन सी तस्वीर है? नाक, नाक। नाक में कौन सी आवाज़ आ रही है? नाक, नाक। ना की आवाज़ आ रही है ना, तो हम क्या लिखेंगे भाई ना के लिए? नून, नून नाक। ठीक है, ये कौन सी तस्वीर है? कछुआ, कछुआ। कछुआ में किसकी आवाज़ आ रही है शुरू की? कछुआ, कछुआ। क की आ रही है ना। ये देखें, काफ भी लिखा हुआ है, तो हम यहाँ काफ लिखेंगे। काफ का कछुआ। ये क्या है? वर्दी, वर्दी। वर्दी। वाव की आवाज़ आ रही है ना। ये देखें, लिखा हुआ है वर्दी, वाव लिखा हुआ है शुरू में। वर्दी, वर्दी। तो हम वाव लिखेंगे। वाव वर्दी। ओके, इसी तरह बेटा आप भी सारी तस्वीर को पढ़ें और शुरू की आवाज़ को पहचानें और फिर लिखें। ठीक है, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।